नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे चैनल आयुर्वेदा इमॉर्टल्स में बहुत बहुत स्वागत है। खून थूकना, होम्योप्टाइसिस, जी हाँ, इसके विषय में जानकारी चाहेंगे। थूक के साथ यदि खून आ रहा है तो कहाँ से आ रहा है, क्यों आ रहा है, यह सबसे पहले जानें। मसूड़ों और दांतों से यदि खून आ रहा है तो यह थूक के साथ आएगा। तो इसको ठीक करने के लिए हरा वाजू फल, सफ़ेद कत्था, फिटकरी 5-5 ग्राम लेकर पानी में कूट पीस कर घोल लें और फिर उसके द्वारा कुल्ला करें। यदि तालू या स्वर यंत्र से आ रहा है तो खकार के साथ आएगा। गले में सूखी खांसी के कारण आ रहा है या नक्सीर से आ रहा है, तब आप मेहंदी के पत्ते और सूखा धनिया 5-5 ग्राम लेकर पानी में भली प्रकार से उबाल लें और फिर उस उबले हुए पानी को करीब 5 ml मुंह में लेकर कुल्ला करें। फेफड़े में किसी रक्त वाहिनी के फट जाने से, हृदय में रक्त का प्रवाह अधिक बढ़ जाने से जब बेहोशी आती है तब रोगी को आरामदायक जगह पर सुला दें और सिर ऊंचा कर दें। ऐसी स्थिति में उसे ना बोलने दें, ना हिलने डुलने दें। सीने पर बर्फ रख दें। यदि वह बर्फ खाता हो तो और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर बबूल की गोंद, वंशलोचन, गेहूं का सत 3-3 ग्राम मिलाकर कूट छान कर उस रोगी को खिलाते रहें। परहेज का ध्यान रखें, जैसे कि भारी वस्तुएं ना खाएं, गरिष्ठ वस्तुएं ना खाएं, अधिक मद्यपान, चाय, मसाले, चटनी, अचार, मछली, अंडे जैसी चीज़ों से दूर रहें। साथ ही साथ चलने और बोलने से बचें। जब यह समस्या हो उस समय आप मूंग की दाल की पतली खिचड़ी खाएं, दलिया, कम मसाले, कद्दू, तोरई जैसी सब्जियां खाएं। ऐसा करते हैं तो यह समस्या बहुत ही सरल तरीके से आपकी दूर हो जाएगी। तो अपनी समस्याओं को इसी तरह से दूर करें और इसके अलावा भी यदि आपके पास कोई और उपाय हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग फ़ायदा उठा सकें। फिर मिलेंगे। नमस्कार।